क्या आपको पता है? क्या आपने कभी सोचा है कि हिकअप्स क्यों आते हैं? हिकअप्स तब आते हैं जब हमारे डायफ्राम नाम के मसल में सडन कॉन्ट्रैक्शन होता है। जब हम बहुत तेजी से खाना खाते हैं या ज्यादा हवा अंदर चली जाती है तो ये मसल इरिटेट हो जाता है। साथ ही स्पाइसी फूड, कोल्ड ड्रिंक्स या सडन टेम्परेचर चेंज की वजह से भी हिकअप्स आ सकते हैं। कई बार स्ट्रेस या एक्साइटमेंट की वजह से भी हिकअप्स ट्रिगर हो सकते हैं। इन्हें कम करने के लिए स्लोली पानी पीना, कुछ सेकंड तक सांस रोकना हेल्प करता है। फॉलो नगेस्वारा आयुर्वेदिक, आपकी सेहत की समस्याओं का हमारा समाधान।